हेलो फ्रेंड्स, इस आंवले के टेस्टी मसालेदार अचार को देख के मुंह में पानी आया ना। इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। इसके लिए आधा किलो आंवले को इस तरह से बॉईल करिए कि ये फट जाए। कुकर में 2 सीटी लेना है। उसकी कलियां करके 1 घंटे के लिए धूप में रख दीजिए। उसके बाद 2 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच राई, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया और 1/4 टीस्पून मेथी दाना लेके उसको धीमी आंच में सेक लीजिए। मिर्च ऐसे ले लीजिए खड़ी स्वाद अनुसार, उसको भी सेक लीजिए और गैस बंद करके हल्दी 1 चम्मच इस तरह से सेक लीजिए। तेल को गर्म करके ठंडा कर लीजिए। सारे मसाले को मिक्सी में पीस करके अचार में कुछ इस तरह से मिला दीजिए। बाद में देगी मिर्च 1 चम्मच और नमक स्वाद अनुसार मिलाइए। जो गरम करके तेल ठंडा किए हैं उसे मिक्स करके इस तरह से चलाइए और 1 सप्ताह के लिए कांच की बरनी में भर के धूप में रख दीजिए।